अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हम शीर खुरमा बनाएंगे। उसके अज्जा ये है 2 लीटर दूध, जिसको हमने अच्छी तरह पका लिया है, 2 गिलास पानी, 300 ग्राम शक्कर, काजू, बादाम, पिस्ता, चारोली, 1 प्याली सेवई, 1 चम्मच इलायची, आधी प्याली घी। ये बहुत ही आसान है बनाना, ये कम वक्त में बन जाता है। अभी हम शुरू कर रहे हैं। सबसे पहले हम घी डालेंगे। अभी सेवई शामिल करेंगे तो अच्छी तरह ब्राउन घी लेंगे। दूध में जोश आ चुका है, इसमें हम शक्कर शामिल कर देंगे। शक्कर घुल जाए इस तरह ज़रा चम्मच हिला दीजिए। चुकी है, इसको हमने निकाल लिया है। अभी हम घी डालेंगे और ड्राई फ्रूट को हल्का सा भून लेंगे। अभी ड्राई फ्रूट शामिल करेंगे। तेज आंच पर हल्का हल्का इलायची पाउडर भी शामिल कर देंगे। हमारा दूध ठंडा हो रहा है, गैस को हमने बंद कर दिया है। ड्राई फ्रूट हल्का सा हो गया है। अभी हम पानी शामिल करेंगे। अब इसमें उबाल आने पर
इसमें सेवई शामिल कर देंगे। सेवई को 5 मिनट तक पकाना है। सेवई पक जाने के बाद दूध, सेवई की पतीली से सेवई निकालकर दूध में शामिल कर देना है। पानी में उबाल आ चुका है। हमने सेवइयाँ भून कर रखे थे, ये सेवइयाँ उसमें हम शामिल कर देंगे। और उसको 5 मिनट तक सेवइयाँ को हम गलाना है। जब सेवइयाँ गल जाएंगी चूल्हा बंद कर देना है। अब दूध भी हमारा ठंडा हो रहा है और सेवइयाँ भी। और गरम गरम दोनों को नहीं मिलाना, वरना शीर खुरमा फट जाएगा। दोनों ठंडा हो जाना चाहिए, सेवइयाँ भी दूध भी। सेवइयाँ हमारी गल चुकी है और गैस को हमने बंद कर दिया है। सेवइयाँ भी ठंडी हो गई है, दूध भी ठंडा हो गया है। अब हम दोनों को मिलाएंगे। अगर गरम गरम में मिलाते हैं तो शीर खुरमा फट जाता है। अभी हम सेवइयाँ इसमें शामिल करते हैं। अभी शीर खुरमे को हम 10 से 15 मिनट के लिए पकने रखेंगे। अभी हमारे शीर खुरमे में उबाल आ चुका है। हम इसको 10 से 15 मिनट धीमी आंच पर पकने रखेंगे। अभी हमारा शीर खुरमा तैयार हो चुका है, जिसको हमने 15 मिनट पकने के लिए छोड़ा था। अब ये पूरी तरह से तैयार हो चुका है। अभी हम गैस बंद कर देते हैं। अभी हमारा शीर खुरमा तैयार हो चुका है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।